सारा दिन मेहनत करके व्लॉगिंग करने के बाद भी मजनू के व्लॉग्स वायरल नहीं होते, जिसकी वजह से वह बहुत परेशान होता है। रात को जब मजनू मोबाइल देख रहा होता है तो उसके सामने रजब भट्ट का एक फेमस व्लॉग आ जाता है, जिसे देखकर उसे एक तरकीब सूझती है। सुबह सुबह मजनू अपनी बहन के कमरे में मोबाइल लेकर जाता है और उसके साथ वीडियो बनाता है। फिर अपने बाप के कमरे में जाकर वीडियो बनाता है, जिस पर उसकी अच्छी खासी पिटाई भी होती है। फिर वह अपनी बहन से कहता है, जरा नाच के तो दिखाओ। और अपने नशेड़ी भाई की रिकॉर्डिंग भी करता है। जब मजनू वीडियो अपलोड करता है तो रात को देखकर हैरान रह जाता है कि उसकी वीडियो वायरल हो चुकी है, जिसमें आधे से ज्यादा कमेंट्स उसकी बहन के ठुमकों पर होते हैं। मजनू इतना खुश होता है कि फौरन एक और व्लॉग बना लेता है। कहता है, फ्रेंड्स, मैंने व्लॉगिंग छोड़ दी है, लेकिन अगले दिन से फिर अपनी फैमिली की वीडियो बनाने लग जाता है। इस जैसे और मजनुओं को मेंशन करें और पेज को फॉलो करना ना भूलें।